तो कैसा चल रहा है आप सभी का खाना पानी। तो आज मैंने कुछ अलग सा ट्राई किया। सबसे पहले आप लोग एक कटोरी में मेयोनीज़, तंदूरी मेयोनीज़ और शेज़वान चटनी और टमाटो केचप डाल लो और उसे अच्छे से मिला के फिर अपने नाचोस पे स्प्रेड कर लो। अच्छे से स्प्रेड करना, हर मतलब पूरे बाइट में फ्लेवर आना चाहिए। और फिर अनियंस डाल लो। आप लोग चाहो तो अपने मनपसंद के कोई भी वेजिटेबल्स डाल सकते हो। फिर मैंने टमाटो डाले हैं, कैप्सिकम डाले हैं। आप लोग चाहो तो कॉर्न भी डाल सकते हो और मैंने चीज़ भी डाल दिया। फिर उसके बाद आप लोग उसमें ऑरिगेनो डाल के उसे ओवन में बेक कर दो एंड बस रेडी हो गई हमारी चीज़ नाचोस।